आज मैं आपको बताऊंगा आप किस तरह फ्लिपकार्ट स्मार्ट बाय ट्रिमर में चार्जिंग केबल किस तरह लगा सकते हैं। तो ट्रिमर के साथ हमें चार्जिंग केबल मिलता है, तो किस तरह हम इस केबल को ट्रिमर में लगा सकते हैं मैं आपको बताता हूँ। तो ट्रिमर को आपको कुछ इस तरह पकड़ना है, ध्यान रहे कि ये बटन ना दबे, और फिर कुछ इस तरह से आपको चार्जिंग केबल को पकड़ना है। ये जो इस पर लिखा हुआ है ना बी, ये वाला साइड आपको ऊपर रखना है और यहाँ पर इस तरह बराबर देख के बी वाला साइड ऊपर रखना है और ट्रिमर को कुछ इस तरह पकड़ना है। और फिर यहाँ पर लगा देना है इस तरह। तो हमने चार्जिंग केबल लगा दिए ट्रिमर में।